खैरथल रेवाड़ी रेल मार्ग पर रेलवे फाटक संख्या 90 के पास गत रात्रि को एक युवक की किसी ट्रेन से कटकर मौत हो गई। पुलिस को पास में मृतक की कार भी खड़ी मिली है। खैरथल के कार्यकारी थाना प्रभारी हकमुद्दीन ने बताया कि मृतक युवक की पहचान अलवर जिले के कोटकासिम तहसील अंतर्गत गांव सारणवास निवासी कैलाश चंद पुत्र हीरालाल यादव के रूप में हो जाने शव का खैरथल CHC में पोस्टमार्टम करवाकर परिजनों को सुपुर्द कर दी। उन्होंने बताया कि प्रारंभिक पूछताछ में पता चला कि मृतक युवक मंगलवार की देर शाम को भोजन करने के बाद अपनी कार में बैठकर बाहर निकल गया था। पुलिस ने बताया कि मृतक धार्मिक विचारधारा का था, जिसने फतियाबाद गांव में एक मंदिर का भी निर्माण करवाया था और जोधपुर के समीप शक्ति स्थल सजेड़ा धाम के प्रति गहरी आस्था जुड़ी थी। वह कांग्रेस पार्टी व्यापार प्रकोष्ठ का प्रदेश स्तरीय पदाधिकारी भी था।